ये चलो बस ओजम आओ ना प्लीज एक बार तो ट्राई कर, इजी है, जाओ। गुड, थोड़ा सा और ले लो। गुड, वेरी गुड। चलो अब रख दो, अब रख दो, इसमें डाल दो, डाल दो। गुड, अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी डालेंगे, शो में और डालो। दिखाओ मम्मा को दे, मम्मा को दे, एक पीस निकाल दो। हाँ, अब इसको ब्रेक करेंगे, हम तोड़ेंगे इसको ऐसे दबा के। मम्मा को दे, मम्मा को दे, मैं दिखाती हूँ। ये लो, ये खुल गई ना, ये देखो, ये खुल गई। हाँ, अब इसमें से हम निकाल लेंगे, ये सारी नहीं डालेंगे। 1 कप बनानी है ना हमें, तो और डालो। वेरी गुड। अब इसमें रख दो, बंद कर दो, बस इनफ है चाय के लिए हमारी। 1 कप चाय के लिए बस बस बस। चलो डाल दो, डाल दो। चलो अब बंद कर दो इसको। राइट की तरफ घुमाओ। वेरी गुड, वेरी गुड। चलो अब हम लेंगे दूध। अच्छी खुशबू आ रही है, आराम से। अब इसका कलर ही चेंज हो जाएगा। अब इसका कलर चेंज हो जाएगा। छोड़ो। हेलो अर्च भाई, आपको चाय पीनी है? अर्च भाई, वांट सम टी? आज मेरा फ्रेंड है ना, वो स्कूल से जा रहा था, छोड़ के स्कूल छोड़ दिया मैंने। हम फ्रेंड्स ने उसकी टी शर्ट पे साइन कर दिए। डालो शुगर, शुगर और डालो। ओए आराम से। चलो बस, इनफ इनफ। अभी क्या बनाया? ओजम क्या बना रहा है अपने लिए? अदरक की चाय। अदरक की चाय आपने कभी पी है पहले? कितनी बार? बहुत बारी पी हुई है। ओह वाह, देखो इसका कलर कैसे चेंज। हाँ यार, ये बहुत अच्छी लग रही है चाय ओजम की। वाह ओजम, हाँ चाय ऊपर आ गई। चाय ऊपर आ गई थी, मैं डर गई। ओजम मेरे को डर लग रहा है ये ऊपर आ रही है तो। हाँ हाँ, फिर ऊपर आ गई। हाँ क्या है चाय तो। हमारे घर में बना है सरसों का साग, लेकिन बच्चे क्या खाएं? बच्चों ने करा चाय। और अब ओजम क्या कर रहा है? ओजम आप क्या कर रहे हो?
वेरी गुड, गुड बॉय। आप सारी जगह देख रहे हो, चेक कर रहे हो। गुड बॉय।